मेरा नाम डॉक्टर आसिफ, स्पाइनल स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर सुनील कलरकर हैं जो नागपुर से आए हैं और इनको काफ़ी टाइम से एक प्रॉब्लम है जिसके बारे में भी इनके साथ डिस्कस करेंगे। तो सुनील जी, आपको क्या इशू है बताएंगे थोड़ा? इशू मेरा शुरू में क्या है, लेफ्ट लेग में ऐसा है टिंगलिंग सेंसेशन था, चींटी काटे जैसा। उसके बाद में वो कन्वर्ट हुआ नमनेस में, वहाँ का सेंसेशन ही गायब हो गया। सेंसेशन नहीं आ रहा है। कितना टाइम हो गया इसको? कम से कम 8 महीने हो गए इसको। 8 महीने हो गए। कोई ट्रीटमेंट हुआ इसका? ट्रीटमेंट में यहाँ MRI वगैरह कराया था, वहाँ के उसके बाद 2-3 डॉक्टर को दिखाया था, तो नर्व स्टिमुलेंट वगैरह कुछ गोलियां वगैरह दिए थे और ऑपरेशन सजेस्ट किए थे उन्होंने। ऑपरेशन सजेस्ट किए थे। तो इनका एक L4, L5, L5S1 का सैक्रम और जो L5 लंबर का जो लास्ट वर्टिब्रा है वहाँ पे डिस्क बल्जिंग की वजह से नर्व रूट कंप्रेशन है। तो नर्व रूट कंप्रेशन में कई सारे सिम्टम्स आते हैं। टिंगलिंग सेंसेशन होता है, नमनेस होती है, पेन होता है। ये सारे सिम्टम जो हैं वो लेग में जाते हैं। अगर आपको कोई डिस्क में इस तरीके का डिस्क में बल्जिंग या हर्निएटेड डिस्क आपको अगर कोई ऐसा या स्टेनोसिस का इशू है, तो इन सारी चीज़ों में जो सिम्टम्स हैं वो स्टैटिक नर्व में नीचे रेडिएशन में पेन होता है और साथ में ये सारे सिम्टम्स आते हैं। तो आज हम इनका एक एडजस्टमेंट करेंगे कायरोप्रैक्टिक के थ्रू, ताकि इनका जो नर्व है L5S1 का वो डीकम्प्रेस हो जाए। तो डीकम्प्रेशन ऑफ नर्व के लिए हम कायरोप्रैक्टिक इनका एडजस्टमेंट करेंगे। कर लेते हैं। आपका जो लेग लेंथ है वो थोड़ा राइट वाला जो है वो थोड़ा शॉर्ट है और लेफ्ट वाले में आपको लॉन्ग है। नमनेस खाली एक ही पैर में हुआ है या कभी दो? नहीं है सर, इसमें ना लेफ्ट में? हाँ, राइट में नहीं था। राइट में नहीं है। अभी दबाने में दर्द आ रही है? थोड़ा सा ये इधर है। हाँ, तो ये आपका L5S1 है, जहाँ पर अगर हम नर्व जो वर्टिब्रा को प्रेस कर रहे हैं तो आपको पेन लग रहा है। इसके साथ साथ आपका थोड़ा पॉस्चर का भी इशू है। जो आपका स्पाइन है वो स्ट्रेट नहीं है, उसमें यहाँ पर काइफोटिक है और थोड़ा सा रोटेशन है स्पाइन में। थोड़ा बॉडी को रिलैक्स रखना है, नेक को ढीला छोड़ दिया। आपने कुछ नहीं करना है, यू जस्ट कीप इट रिलैक्स। आई विल डू इट। ओके, लूज, बस रिलैक्स, लूज लूज छोड़िए, बस। S1 को एडजस्ट करेंगे, ढीला रखिए, लंबा सांस लीजिए, सांस छोड़िए, कमर को ढीला, बस। हाँ, बिल्कुल ढीला छोड़ दिए थे। अब हम आपका ये L4 को एडजस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल ढीला रखिए थे। लंबा सांस लीजिए, सांस खींचिए, सांस छोड़िए, बस। सीधा हो जाइए, थोड़ा पंजा चलाइए पैर का, ऊपर नीचे ऐसे, एंकल से अप एंड डाउन, यस। थोड़ा इसको फ्लो आने दीजिए पैर में। सो वी हैव डन the chiropractic adjustment for L5S1 with left leg nerve root compression। अगर आपको कोई सिमिलर इशू है, अगर आपको कोई स्पाइन में इशू है, इफ़ यू हैव एनी डिस्क बल्जिंग केस या स्पाइनल कैनाल स्टेनोसिस है या कोई पॉस्चरल इशू है, स्क्लेरोसिस है, काइफोसिस है, प्लीज राइट डाउन इन आवर कमेंट बॉक्स, विल गेट बैक टू यू। Thank you viewers for watching our video and thank you for appreciation of our work. Please do subscribe our channel and press the bell button so that you can get the new notifications all the time. Thank you very much.